मुझे ना 4-5 दिन की स्ट्रिक्ट ट्रेनिंग मिलेगी, थोड़ा सा ज्यादा। 3 दिन में कर सकती हो, लेकिन बात सुननी पड़ेगी। पितोरल और भारती का ना धीरे धीरे एक दूसरे का बॉन्डिंग आएगा चलने में। हालो नी, लगाम टाइट पकड़। राम राम सीताराम सबको, गुड इवनिंग। तो अभी मिल्किंग क्राइम स्टार्ट होगा और शिव बहुत खुश हो रहा है क्योंकि शिव खाना लेके जा रहा है वेगड़ के लिए। ओके, इस बार वो खा रही है, शिव वो खा रही है, वो बाहर वाली को दे दो। शिव उसको नहीं, बाहर वाली को, वेगड़ को दे दो, उसका बेबी आने वाला है अभी, जाओ। हाँ, वेगड़ को दे दो। नाइक जे मन नाइक जैकने आई है खवा ले। वेगड़ वेगड़ आ ले। अभी वापस जाएगा लेने के लिए, जा लेते हैं, वजह ले जाओ। अच्छा वेगर आज खाने में थोड़ी सी स्लो है, तो अभी शायद कल या परसों बेबी आ जाए, कल हमारा क्लीनिंग हो जाए, बाद में बेबी आ जाए, या आज रात को भी आ सकता है, कुछ इसका श्योर नहीं बोल सकते। બે લગામ ભેગી નોખી ની અડાડ દે દરી ઉપર, લગામ દરી અડાડ દે, હા જરા ડાબી સાઈડ હટે ને બે। હાલો કેન ભેગી લગામ બસી એટલી જ હોય આવી છે। હાલો તો બહોત ટાઈમ કે બાદ આજ મે જા રહી હું તોરલ કે સાથ। ઓ અચ્છા લગ રહા હે ક્યોકી દો સાથ લગામ લગી માપની લગામ પકડે માપની હા અહીં જુલો ને તાલતી ઘોડી આઈ લગામ પકડ ખીસા જા ટાઈટ બહુ ની આઈ બરત ની રાહ કી પકડી આઈ ટૂકી પકડી ટૂકી ની લાંબી લગામ પકડ પણ ભેગી કરે ને દરી અડાડ દે ભેગી કરે ને દરી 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 હા હજે ટૂકી કર જરા હજે ટૂકી કર લગામ આઈ ટાઈટ કરી હા જો જુલો આલી જો આલી હમ જાણે તોણી ઈ તોણી હમ જાય જે આફાડો કે આઈ ઘોડી આલે તો જુલો થાય હે બોલ। तो अभी कितने टाइम के बाद, 2-3 सालों के बाद अभी मैं जा रही हूँ। अच्छा लग रहा है, अभी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लो है क्योंकि अभी वजन भी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, तो सब बोल रहे हैं कि अभी बेबी छोटा है, मम्मी भी मना करते हैं, तो थोड़ा सा वो होता है कि ध्यान रखना ज़रूरी होता है। तो धीरे धीरे अभी यूज टू होंगी। तो खाली तारे हालत के वाल है, एक ऐसी लगाम पकड़ आई डाबे आई थी वाला सेड़ो पकड़ हाँ हाँ ये वालों के हेलो હાલો કે ફૂલ અહીં પગ વધારે હાલો હાલો કે વધારે હા હાલો કે હજે લગામ મૂકી દે હાલવા દે લગામ મોરી મૂકે હાલો હાલો હાલવા દે લગામ ટાઈટ લગામ ફીલ ફિટ થવી જોઈએ હા સાઈડમાં લો સાઈડમાં જાઓ બુશ કેરી ને એટલી ઉભે જાય લગામ મોરી મોરી કરી માં મોરી કરી માં બુશ કેર બુશ કેર બસ બસ ધીરી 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 લગામ ટાઈટ લગામ ટાઈટ હાલ તરલ લગામ ટાઈટ હા વટલી નટલી પકડતી જા જા દે કઈ કરી જ નહીં ખાલી આ ભાગી હે ને તાર તુણી ઓસી તાન તુણ થાય કે હેઠથી નીકળે ગઈ જે થોડીક વાર ઠાલી જા દે હેઠું એનું મો ન થવા દેવાય કરવું હોય પાછો આની મોકે ઝેર બંધ તોડાયું આજ હાલો પેલા ફેરા સીધો એ તારક નો પેલી શૂટ માં તોડ લે વા આ તો તાર જાવા દે ફર જાવા દે ફર હાઈ તાર ઇતને તાર જા જવા દે તાર લગામ ભેગી પકડવાની ડબા હાથમાં હા મોઈને ઉસું થાય પછી ધોળવી ન જોઈએ ઘોડી હલે હલો હાલો કેટલી હાલવા માં છે હા બસ એટલી જ તું મૂકે દે દારી મૂકે દે
अभी तोरल और भारती का ना धीरे धीरे एक दूसरे का बॉन्डिंग आएगा चलने में। तोरल को तो चलने का पता है लेकिन भारती को इतना पता नहीं है। अब अच्छा लग रहा है, लगाम टाइट, घुस क्या रहे, लगाम टाइट, हलवा दे बराबर जाए, तोड़ना था विजय। हाँ ये साइज में कर, आ साइज में ले ले, घोड़ी साइज में हर बार ले ले। ये घोड़ी गाली है तारा धीरे पड़ी है बस। દીરી પાડવામાં એ બસ ઉભે ગઈ, એ કઈ બીજું કરી છે જ નહીં, આ તો ઝેર બંધ નથી ને, તો પેલા ખબર નહોતી એટલે આઈ, એ હમણાં હાકી નહોતી ને એટલે હવે કે આઈ નહીં, ભાગે ભેગી થી એ તો ખાલી ઉસો ઉપડે થોડી પર ઠાલી હો થાકે જાય ને કર, હાલો કે નલો પકડાવવાનો હોય ટાઈટ લગામ પકડે, હા એ જી આ પડી રલો લે લી, જરાક જે ટાઈટ કરી લગામ, જરાક પગ ડાળવાની ભેડિયું, હા એ બે ભેડિયો ડાળ પગની, હા હાલે બરાબર જ હાલે, એને બીજું કઈ હે જ નહીં, તું લગામ પકડતા આવડે જાય એટલે હાલે, ત્રણ દી આટ ને એટલી ઘોડી કમ્પ્લીટ તો એટલી આટો મારે, હા હું પડાન સવાર તૈયાર નો થાય મારે વાઈ માં પડી જવું પડે। કિતને ટાઈમ કે બાદ મે આજ ચલા રહી હું, ઓર અભી મુજે થોડા સા જાકે, અભી કેસા લગ રહા હે, કોન્ફિડન્સ હે અભી ના, ઇસકે સાથ બહોત અચ્છા લગતા હે ક્યુંકિ મેને ના શિવાની કે સાથ હોર્સ રાઇડિંગ કી હે। તું જવા દે, હાલો જા દે ભાઈ, જા દે વાંધો નહીં મારે, જા દે નાકવી ને બે મિનિટ પોરો દે દેવાય, ઉઠવી ન જોઈએ, લગામ ને કાંઈ ટકોરો મારવાનો, લગામ નો ટકોરો માર, હાલો હાલો ની લગામ ટાઈટ પકડ, ઓમ જા તું ઓલા ને આજ ભેગો નથી, હા જરા કે કઈ બીક દેવાની, જો હાલી રહેલો એવું કાદે, એટલી બરાબર જ હાલે કમ્પ્લીટ જ, એની પકડ એટલી એટલી જ વહી જાય, પણ જરા કે ગાલો કહેવાનું, પણ લગામ ઢીલી ન પડવી જોઈએ, પેગડા ઉપર બેલેન્સ કરવાનું હોય, ઘોડી હાલતી જાય, જવા દે સાઈડમાં, સાઈડમાં હાલવી જોઈએ ઘોડી, મિડલમાં નહીં, એક લગામી આફડી આપણું મન થાય ને ઘોડી હાલવી જોઈએ, એનું મન થાય ને નહીં, હાલો ને જવા દે, એટલે જરાક પોરો દેવાય, આ ખાઈ લઈએ પછી પાછી હકાય, પછી હાલો ક્યાં પછી હાલવા જ માંડવી જોઈએ, ડારો રહેવો જોઈએ માથેથી ઘોડી ને, ટ્રેક્ટર નીકળે જાય પછી તો જાવ, એ તો મોડું નીકળે છે, પછી ના જેને ઊભે જાય જાર ઉભાડવી હોય, હાલો લે હાલવા દે, હાલો પેલાથી કઈ પકડ ના હાલે, હવે એ પકડે રાખજે ફૂલ, દોડવી ન જોઈએ, ટકોરો માર લગામ નો, ના ડોક આ ઉભાઈ, अभी मुझे ना चार पांच दिन की स्ट्रिक्ट ट्रेनिंग मिलेगी, थोड़ा सा ज्यादा दिन में कर सकती हो लेकिन बात सुननी पड़ेगी, सुनती हो लेकिन वो मत करो मॉडिफिकेशन, वो जैसे घोड़ी की लगाम है उसी लगाम में चलाओ, नहीं उसमें क्या होता है घोड़ी को भी थोड़ा सा पता चल जाता है कि ये ट्रेनर है, ट्रेनिंग में है, तो थोड़ी सी वो अपनी मनमानी कर सकती है, यहाँ पे उल्टा है, नॉर्मली घोड़ी ट्रेनिंग में होती है, यहाँ पे सवार ट्रेनिंग में, नहीं मैं सिर्फ रिफ्रेश करना है, बहुत अच्छी है वरना बिना सवार के घोड़ी नहीं चलती, જઈ પકડે ને તો બેઠી જાય, વાડી સુધી વહી જાય, હમ થોડાક દી હમણાં વાડી અહીં જાટો મારે ને, સ્કૂટી પે જો બેઠતે સાયકલ ચલાતે ગાડી ચલાતે ઉસકા અલગ અલગ હોતા, યે લાઇવ એનિમલ હે તો ઇસકો કંટ્રોલ કરના મતલબ થોડા સા રિસ્કી ભી હોતા હે, ઓર એક બાર મજા આયા તો ફિર બહોત અચ્છા લગતા હે, યે સબસે બેસ્ટ હે,
साइकिल बाइक सबसे बेस्ट ये है, क्योंकि ये हमारे मन से चलता है। साइकिल वगैरह बाइक लीवर से चलता है। हेलो हेलो कैटले हलवा मिली हेलो बदारे मत अमी न थे ब्रे गोड़ी काम हां ब्रे हले हले गोड़ी काम टाइट कर लगाम हकेल हले हले लगाम पकड़ धोड़े हलवा दे पर लगाम पकड़े ने टकोरो लागो जो लगाम नो बहुत टाइट कर तो उभे जाए सीधी दौड़ थे हां ये वाले हलवा दे हले हले पकड़ती ने लगाम अभी मैंने बहुत बुरी हॉर्स राइडिंग की है तो हॉर्स राइडर ने मना कर दिया कि जाओ अब नहीं चलाने देंगे। नहीं रामदेव बोला कि मैं पर्पसली ऐसा कर ली, मैं कुछ पर्पसली नहीं कर रही हूँ, डर रही हो। डर भी नहीं रही हूँ लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस तो लगेगा ना टाइम तो। मैं भी वैसे ही तो ट्राई कर रही थी, मेरे पास तो ऐसे नहीं चल रही थी। करने में थोड़ा टाइम लगेगा, अभी हमारी बॉन्डिंग होगी थोड़े थोड़े धीरे धीरे होगी, लेकिन लगाम तुम बोलेंगे ऐसे पकड़ना है तुम। हाला खाली खाली रोगी तार बैठो हुआ बैठिए हां भी आ जाए ये तो भाग गया तो ना ना भेगा भी भाग के कहीं ना एक ना तो ना भागे तो तने बेहवान जरा भान पड़े जे ना रख दे हम ब्रेक रख दियो तो घोड़ी मार देने नहीं का ये तो ध्यान रख ले। बिना तोरल को 6 महीने हो गए खत्म, सातवां महीना चल रहा। हां 6 महीने कंप्लीट हो गए बेबी भी अंदर, लेकिन घोड़ों को इतनी प्रेगनेंसी से कुछ नहीं होता, वो 9-10 महीने तक राइड कर सकते हैं। और आज पहला दिन है, स्लो करनी होती है ज्यादा, उसको तकलीफ हो ऐसे नहीं करना। बाकी ऐसे वॉक में तो लास्ट तक कर सकते हैं। घोड़ों की ना मेमोरी भी बहुत होती है और इसके साथ बॉन्डिंग होना बहुत जरूरी है। एक बॉन्डिंग हो जाती है तो जो हमारे दिमाग में सोचते हैं उसी तरफ चलती है उसी तरह, लेकिन उसमें थोड़ा सा एक्सपर्ट होने की जरूरत है। हाल ही पाणे थे अपड़ा है नहीं काशी बुलेट में धूल उड़ाड़े बहुत तारे आकवे जावा दे। हेलो अब जावा दे मुका हो गए ने आलवा में जी आ ले हेलो थोड़ी दौड़ पड़े जाए
આવો જ લેવો છે, કાલે જ લેવો. ક્યાં જ હમણાં જરબંધ ના પાપરા નાથી નો વારવામાં ધીરી પાડ ના ખાયો. હા, નકર માથું વંડી માં આવી. એવું ન પણ એના પાસે તું ઘોડી બે પડો તો. હા, બે પડે. ઘોડી નું બેલેન્સ ન લે, રોડ માં નીકળે જાય પગું. હા, ગોલાઈ માં કોઈ દી ન અકાય. થોડે દિન ચલાવંગી ને તો મેરા પેટ ભી કમ હો જાયેગા, એક્સરસાઇઝ ભી હો જાયેગી. ઓર યે લગતા હૈ જો પહેલી બાર બેઠતે ના તો દૂસરે દિન પૂરે પેર બેક સબ પેઇન હોતા હૈ, ક્યોંકિ હમ થોડા સા એસે અકડ કે બેઠતે ના. તો અભી જમ્પ ભી જ્યાદા કર રહી હૈ મેરે સાથ, દોડ મે ચલી જાતી હૈ, રેવાલ ચાલ સે. ઉતાર લીજે ખેતર માં, ઉતરીએ નહીં લગભગ, ઉતરે તો ઉતાર લીજે. તું તો જાવ દે, ઓલી કોની વારે ઉતાર લે. એ વાલો કે એટલે હાલ હાલ લે, મને તો હલાઈ હોય નથી. હલા હે, અરે પણ તું મારું આખો ટાઈમિંગ વીખી નાખ કે નવીન કરે. પતા ચલ ગયા કે કહાં પે ગઈ થી મમ્મી હોર્સ રાઇડિંગ મે. હા, ઓમ ભી હૈ, ઓમ ઓમ ભી હૈ તો સાયકલ કે क्या? क्या? तो आफ्टर राइड भी होता है, वो भी तुम्हें सीखना है. अभी तो भारती शूटिंग कर रही है और शिव है साथ में. शिव को मुझे दे दो, नहीं आएगा कि शायद कैसे घोड़ी के साथ चली गई. थोड़ा सा उसको पता चला तो रोया था शायद, मम्मी बोले. आफ्टर राइड में क्या होता है कि एक तो इसकी थोड़ी सांसें फुली होती है, तो थोड़ी देर ऐसे ही रहने देना है तंग, बाकी इसको फ्री कर देते हैं धीरे धीरे. और उसके बाद मैं, कई घोड़े वाले जो होते हैं वो पानी नहीं डालते, लेकिन मैं 15-20 मिनट बाद जब इसका पसीना सूख जाए तो पानी पिला देता हूँ और ऊपर पानी डाल भी देता हूँ गर्मियों में खास. तो ये होता है आफ्टर राइड का. और बाकी तो उसका खाना अभी वहाँ पे रेडी है इसकी जगह में. नहीं खोला ना, थोड़ी देर बाद. ये थोड़ी देर बाद, वैसे मतलब लूज करके रख देते ऐसे थोड़ा सा. तो ये होता है तंग. वैसे ये तो पहले कई बार मैंने बताया है, इसको थोड़ा मतलब लूज करके रख देते ऐसे. थोड़ी देर गोदी अभी शिव भी हंस रहा है. शिव शिव को सर्दी है 2-3 दिन से थोड़ी थोड़ी. क्यों क्यों हंस रहे हो? मम्मी चली गई थी कहीं. हाँ, ओम को है क्योंकि वो शायद तुम 2-3 दिन में ऐसे साथ आ सकता हूँ. फिर तुम्हें जाना है तो तुम ओम को साथ लेके जा सकती हो ऐसे लाइट के लिए इवनिंग में. तो इवनिंग में राइड कर सकती हो. कल जाए, कल भी जाने वाला, कल भी जाएगी. में ऐसा होता है, अभी मुझे जब आज चलाया नहीं था ना, रामदेव ने बोला क्या ना हॉर्स राइडिंग में, तो मुझे डर था. अभी मुझे डर नहीं है, वो डर निकल गया क्योंकि अभी मुझे पता है. एक बार ये राइडिंग आ जाए ना तो फिर इसका अलग ही मजा होता है. अभी थोड़ा दिन गाड़ी में भी ऐसा हुआ था, मैं कभी कभी चलाती थी तो कॉन्फिडेंस ना. अभी ये थोड़ी दिन चलाऊंगी ना, शॉर्ट राइड भी कर सकते हैं ना. अच्छे से तुम्हें इसकी लगाम पता चल जाएगी तो बहुत ही मजा आता है. फिर दूसरी घोड़ी आ जाए, फिर ये थोड़े से बड़े हो जाए बच्चे, तो फिर साथ में हॉर्स राइडिंग कर सकते हैं. दो घोड़ियाँ लेके, लेकिन तोर जैसी दूसरी घोड़ी ढूंढनी पड़ेगी फिर इतनी साथ में मतलब चलने के लिए. धीरे धीरे मैं जैसे सब कुछ इसका करूंगी ना काम, आफ्टर राइड का भी पता होना चाहिए सब कुछ अच्छे से. आफ्टर राइड से इसको खाना खिलाने से सब कुछ सीख जाऊं तो फिर रामदेव मुझे गिफ्ट में घोड़ी दे सकता है ना. दूसरे वाली तोरल तो नहीं दूंगा, ये जो पेगड़ा होता है उसको उस तरफ निकाल देना है ताकि ये तुम. हाँ नहीं, हाँ अभी तो पूरा निकाल लो, अभी पूरा निकाल लो ना, ये पूरा उठा लो. इसको नहीं, इसको नहीं, इसको करो. ये सब कुछ साथ में उठा लो. मोरछी वहाँ थी, साइड में थी नहीं, अपोजिट आ नहीं पकड़ लो. આગળ રેકડે રાખે દે. બહુ હેવી હોતા ને, ક્યોંકિ પસીના ઇસકા વહાં પે હોતા હૈ. અભી પાણી ડાલના હૈ ઇસકે ઉપર. હા, ઇસકો વો પહેનાઓ પહેલે. બીટ પહેનના પડેગા? નહીં, બીટ નહીં, ઉસકા જો ઘોડા કામ કિયો હૈ. હેલ્ટર, હેલ્ટર યે વૈસે સો હોલ્ડર હોતા હૈ ઘોડી કો પકડને કે લિયે. તો યે બનાયા હૈ એસે હી, મેને બનાયા થા વૈસે સિવાને કે લિયે, જબ શો મે લેકે ગયે થે તબ. अभी यहाँ पे लाइट नहीं है तो शायद अंधेरे में नहीं दिखेगा, नीचे से लूज हो जाता है वो. अभी नहीं करना जरूरत, ठीक है. ये कड़ी पकड़े लेवानी. हाँ, यहाँ करी बाहू, बाहू बाहू साथ नहीं रहेगा, मैं हूँ ना. पानी पीने दो.
पानी पीना है, पीने देना है, और इसके ऊपर भी थोड़ा डाल देना है, और इसके पैर में थोड़ा पानी डाल देना है। इसका जो पसीना होता है वो धुल जाए। ये उबान दे रखना थोड़ी बार, बाजार में जल आज तुम कर रही हो, वैसे राइड के बाद हमेशा मैं करता हूँ, लेकिन वो ब्लॉग में कभी कभी आता है क्योंकि लेट आता हूँ मैं राइडिंग। तो मैं अब इस टाइम पे क्या होता है, ओम के शिव के पीछे बिजी होते हैं, शिव को भी खाना खाना खिलाना, फिर वो सो जाता है। तो ये सिर्फ जो हॉर्स राइडिंग, पहले करो, हॉर्स राइडिंग के बाद भी ये सारा काम होता है ना। ना रोगू पानी नहीं पर मतलब इसके पाँव थोड़े धो देते ताकि जो इसको थकान होती है वो चली जाए, मैं उसके ऊपर हॉर्स राइडिंग कर सकूं। मेरी हो मतलब हम दोनों की हो, लेकिन दो घोड़ियाँ यहाँ पे चल सकते हैं, लेकिन इसके लिए पहले जैसे अभी मैंने गाड़ी सीखी है ना, वैसे इसको भी अच्छे से राइडिंग सीखना पड़ेगा। सीख जाओगी राइडिंग मतलब... आता है मुझे, मैं डरती नहीं हूँ, लेकिन डर नहीं है तो सीख सकते, ट्रेनिंग जरूरी है अभी। वैसे तो जितना तुम करती हो नॉर्मली सब नहीं कर पाती लड़कियाँ, खास करके लेडीज लोग, लेकिन तुम्हें प्रो बनाने के लिए थोड़ा कभी कभी गुस्से होना पड़ता है। देखो वहाँ मत जाने दो उसको, अंदर रखना है, वहाँ पे जाने दो। हाँ वहाँ यहीं रखते हैं ना, सी अंदर काट जाओ, दे रहे हो दे मुझे बात दा। ચારા હોગા સિવા થી કે લે કો હાલ તો હેલો પકડાય આ ના રાઇડિંગ માં ઓલી જી સિવાની માં આપણી ટેન્શન રહે ને પાડવાનું યા કઈ ન કરે